दूर तथा हैदरगढ़ से करीब 2 किलोमीटर दूर स्थित मृगन्नाथ धाम की सुरभ्य पहाड़ियों से गिरने वाला प्राकृतिक झरना बारिश के दिनों में पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बन जाता है और यहाँ 500 मीटर ऊंची पहाड़ी से गिरने वाले मनोरम झरने को तथा प्रकृति का आनंद उठाने न केवल तहसील बल्कि जिला विदिशा, रायसेन, भोपाल, सागर से लोग यहाँ पर आते रहते हैं। झरने के नीचे प्राकृतिक कुंड बने हुए हैं जो ज़्यादा गहरे ना होने के कारण स्नान के लिए आदर्श